हेलो गाइस, आपका हमारे चैनल ज़ीरो टू इन्फिनिटी में स्वागत है। दोस्तों, आज की वीडियो में बताऊंगा अगर आपके भी एपेक्स लेजेंड में ये प्रॉब्लम आ रही है कि वहाँ पे जो साउंड और माइक्रोफोन है वो अच्छे से वर्क नहीं कर रहे हैं, तो इस प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व किया जाए आज की वीडियो में बताऊँगा। तो वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, हमारे चैनल ज़ीरो टू इन्फिनिटी को सब्सक्राइब कीजिएगा ऐसी नई नई इन्फॉर्मेटिव और नॉलेजेबल वीडियो देखने के लिए। सबसे पहले आपको क्या करना है, इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए आपको अपनी डिवाइस की सेटिंग है उसको ओपन कर लेना है। सेटिंग को ओपन करने के बाद आपको नीचे स्क्रॉल करना है और आपको जाना है ऐप्स वाले सेक्शन पे। तो ऐप्स वाले सेक्शन पे जाने के बाद यहाँ पे एक ऑप्शन दिखेगा मैनेज ऐप्स का, इस पर क्लिक कर देना है। तो जैसे आप मैनेज ऐप्स पे क्लिक करते हो तो यहाँ पे आपको सर्च कर लेना है अपेक्स लेजेंड। तो फिलहाल मैंने अपेक्स लेजेंड अनइंस्टॉल किया, तो किसी और ऐप में बताता हूँ मैं। तो मैं कोई और ऐप यहाँ से ओपन कर लेता हूँ। तो आप एपेक्स लेजेंड में कीजिएगा सेटिंग इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए। तो यहाँ जैसे यहाँ कोई भी ऐप खोलूँगा तो यहाँ से मैं आपको अपना जैसे कोई भी ऐप यहाँ पे सर्च कर लेता हूँ। जैसे इंस्टाग्राम है, इसको खोल लेता हूँ, ब्लूटूथ को खोल लेता हूँ यहाँ पे मैं। तो इसको ओपन करने के बाद यहाँ पे इसकी स्टोरेज पे जाता हूँ। स्टोरेज पे जाने के बाद यहाँ पे स्टोरेज का क्लियर कैच का ऑप्शन दिखेगा, तो स्टोरेज का क्लियर कैच कर दूँगा मैं। तो उसके बाद क्या करना है, हमें स्टोरेज के क्लियर कैच करने के बाद हमें यहाँ पे जाना है नीचे ऐप परमिशन पे। तो ऐप परमिशन पे जाने के बाद सारी परमिशन वन बाय वन इनेबल कर देनी है और ध्यान रखना है कि कोई भी परमिशन यहाँ पे डिनाई नहीं करनी है। तो ये सब करने के बाद हमें क्या करना है, एक और चीज़ करनी पड़ेगी, रिस्ट्रिक्ट डाटा यूसेज के ऑप्शन को इनेबल कर दीजिएगा। और साथ में हमें क्या करना है, साथ में हमें यहाँ पे क्लियर डिफ़ॉल्ट का ऑप्शन दिखेगा, इस पर क्लिक कर दीजिएगा और एक बार अपने अपेक्स लेजेंड को फोर्स स्टॉप कर दीजिएगा। तो ये सब सेटिंग करने के बाद एक बार अपने डिवाइस को रीस्टार्ट कीजिएगा और रीस्टार्ट करने के बाद फिर से ट्राई कीजिएगा, आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। तो वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक करें।